मेरी शॉप जब थी तो उस रोड पे जो है काफ़ी धूल मिट्टी बहुत सारे उड़ती थी। करीबन 10-12 साल बाद मुझे खांसी, जुखाम, बलगम, बहुत सारी बीमारियां परेशान करने लगी। मैं काफ़ी दुखी था। मैंने कई डॉक्टरों से इलाज कराया, उसका कोई मुझे बेनिफिट भी नहीं मिला। मेरा समय भी गया, पैसा भी गया। मैं राजेंद्र सिंह नेगी दिल्ली से हूँ और मूल निवास स्थान मेरा पौड़ी गढ़वाल उत्तराखंड से है। मैं एक शॉपकीपर हूँ और मेरी शॉप जब थी तो उस रोड पे जो है काफ़ी धूल मिट्टी बहुत सारे उड़ती थी। करीबन 10-12 साल बाद मुझे खांसी, जुखाम, बलगम, बहुत सारी बीमारियां परेशान करने लगी। मैं काफ़ी दुखी था। मैंने कई डॉक्टरों से इलाज कराया, उसका कोई मुझे बेनिफिट भी नहीं मिला। मेरा समय भी गया, पैसा भी गया। तो मैं ध्यान और योग के बारे में पहले से जानता था, मुझे थोड़ा सा उसके बारे में नॉलेज भी थी। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं योग करूं, ध्यान करूं। तो मैंने योग करना शुरू किया, साथ साथ में मैंने ध्यान करना भी शुरू करा। लेकिन ध्यान में होता क्या था, मैं जब बैठता था तो मन बिल्कुल भी नहीं लगता था। मन इधर उधर भाग जाता था। मैं काफ़ी परेशान सा हो जाता था। 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा ध्यान लगता ही नहीं था। तो मैंने तकरीबन 15-20 दिन तक ध्यान करा। उसके बाद मैंने छोड़ दिया और मैंने योग आजमाया। उसके साथ साथ मैं सुबह मॉर्निंग वॉक भी करने लग गया। 5 बजे से लेकर करीबन 7 बजे तक 2 घंटा मेरा मॉर्निंग वॉक होता था और सुबह मेरा जो है थोड़ा योग पीरियड भी होता था। मुझे उससे काफ़ी रिलीफ मिला, बहुत फ़ायदा मिला। तो मुझे योग पे बहुत बड़ा विश्वास हुआ। मेरा एक सिर में एक तरफ सिर दर्द होता था बहुत ज़्यादा, जिसे हमारे पहाड़ी भाषा में बोलते हैं उसको एक कपल है बोलते हैं उसको। एक तरफ का सिर दर्द जिसको बोलते हैं, बहुत ख़तरनाक होता था। मैं 1500 mg दवाई खाता था, उससे भी ठीक नहीं होता था। जो मुझे योग से फ़ायदा हुआ, ऐसे चलते चलते काफ़ी टाइम हुआ तो मेरी भांजी पूनम बिष्ट एक दिन जो है हम घर पे मिले। उसने कहा, मामा जी आप योग भी करते हो तो आप ध्यान क्यों नहीं करते हो? अरे मैंने कहा, बेटा मुझे ध्यान तो करता हूँ पर मेरा मन नहीं लगता उसमें। बैठने भी पड़ता है, टाइम भी वेस्ट हो जाता है और इधर उधर भाग जाता है लगता है। कह रहा आप इसमें आइए, पैरामिड उसमें जो है ध्यान में आइए, आप इसको देखो। अरे मैंने कहा, बेटा मेरे पास टाइम तो है नहीं, मैं 5 बजे निकल जाता हूँ, बड़ी समस्याएं हो जाती हैं, फिर काम भी देखना होता है। कह रहा आप बस एक बार करके देखो। मैंने कहा ठीक है। उसने मेरे को जो है पैरामिड टोपी दे दी और एक पुस्तक दी पढ़ने के लिए, सीतायन, जो मैंने पूरी पढ़ी। बड़ा मज़ा आया उसको पढ़ के। तो उस टाइम पे 1 अक्टूबर का टाइम था और JTP 15 चल रहा था। तो मेरी भांजी ने बताया कि मामा आप इसको अटेंड करो। तो मैंने पहला दिन अटेंड करा तो मेरे समझ में कुछ आया नहीं। दूसरे दिन करा, कुछ समझ में आया नहीं। 1 घंटा बैठा, 1-1.5 घंटा बैठा रहा, मैं समझ में नहीं आया। तीसरे दिन जब मैं ध्यान पर बैठा तो मैं रंग बिरंगे पैरामिड आकाश में, कभी इधर दाएं कभी बाहें, रंगीले बहुत सारे पैरामिड, कोई लंबे कोई डाउन में। तो मैं उनको देखा, अच्छा मैं तो मैंने इतने सारे कहाँ से आए हैं? तो मैं उनको देखता रहा, निहारता रहा उनको। तो रंग बिरंगे थे तो मुझे बहुत अच्छे भी लगे वो। तो दूसरे दिन जो है मुझे, जब मैं ध्यान पे बैठा तो धीरे धीरे करके जैसे मेरा ध्यान लगा तो मन जो है, मन तो चंचल होता ही है, इधर उधर बातें हो रही थी। मैंने किसी तरह से जो है
ध्यान पे मन पे अंकुश लगाया और मैं क्या देखता हूँ, जो है 2 डॉल टाइप, डॉल में टांगें नहीं होती है पर लेकिन उसके जो है मुंह भी डॉल की तरह, कान भी जैसे डॉल बनी होती है कपड़े के, इस तरह से एक लंबा और एक छोटा सा, वो मेरे सामने आए और मेरे को ले जा रहे हैं उड़ा के। जैसे मेरे को ले गए वो, तो मैं सीधा जो है वो मेरे को हिमालय पर्वत पर ले गए। वहाँ करीबन 5-6 फौजी खड़े थे जो बर्फ़ में थे उस टाइम पे। उन्होंने कहा आइए आइए आपका स्वागत है, तो वो तिरंगा लेके खड़े थे। तो उन्होंने मेरे हाथ में तिरंगा दिया और बोला भारत माता की जय। मैंने भारत माता की जय बोली। मुझे बड़ा सुकून मिला, बहुत अच्छा लगा, क्योंकि मैंने कभी इस तरह से, हालांकि मैं देश सेवा में बहुत आगे रहता हूँ, लेकिन तिरंगा हाथ में आने से मेरे अंदर जो स्फूर्ति आई, जो मुझे सुकून मिला, वो शायद मैं अपनी ज़िंदगी में कभी भूलूंगा नहीं। और मैंने उन फौजियों के साथ में टाइम बिताया और वो बड़े खुश हुए। उन्होंने बहुत तालियां बजाई मेरे लिए कि आप इतने दूर से आए हैं, हम आपका स्वागत करते हैं। तो वो मुझे अभी तक भी इतना याद होता है, क्योंकि मुझे कभी ऐसे फौजियों के साथ में तिरंगा उठाने का कभी मुझे मौका नहीं मिला। ये मेरा अपने जीवन का सबसे बढ़िया सुनहरा मौका है। मैं ज़िंदगी भर इसको मरते टाइम तक भी नहीं भूलूँगा। ये मैंने ध्यान जगत से देखा, ध्यान पे बैठे देखा। उसके दूसरा जब टाइम आया तो इस सेक्शन को प्रीति नडेला जी संबोधित कर रही थी। तो दूसरे पीरियड में मैं क्या देखता हूँ, मैं ध्यान में बैठा हूँ, करीबन आधा घंटा हुआ था और मेरा भतीजा, भाई का लड़का भतीजा, वो किसी ने उस टाइम पे, पढ़ते टाइम पे बहुत अच्छा लड़का था, प्रकृति से ज़्यादा प्यार करता था वो, उसका किसी ने मर्डर कर दिया था। वो अचानक, करीबन इसको 15-16 साल हो गए, वो अचानक मैं ध्यान में बैठा हुआ तो पेट के बल रेंगते हुए मेरे पास आया, कह रहा मुझे पहचानो, मुझे पहचानो, मुझे पहचानो। मैंने कहा आप कौन हैं? कह रहा आप पहचानो कौन है? तो मैं तो पहचान नहीं पाया उसको। कह रहा मैं कोलाकंडी से बोल रहा हूँ। तो कोलाकंडी गांव का नाम है, वो मेरा मामा कोट पड़ता है। और जैसे ही उसने कोलाकंडी बोला तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने कहा तू बिज्जू है? कह रहा हाँ। मैंने कहा बेटा तू जहाँ भी जा तेरी आत्मा को शांति मिले। और उसको बड़ा सुकून महसूस हुआ, क्योंकि ये मैटर 15-16 साल हुए तो मैंने कभी न उसके बारे में कभी ध्यान दिया था 15-16 साल के बारे में, और कभी विचार भी नहीं आया था। तो मैंने घर में इस बात को कहा तो सबने बोला यार अचानक ये बातें ऐसी हैं। तो मैंने कहा हाँ, तो ये सारा मैंने ध्यान के माध्यम से देखा। उसके बाद हर टाइम मेरे साथ में वो छोटू पतलू जो बौने थे, एक तो काफ़ी लंबा था, एक छोटा, वो मेरे साथ में हमेशा चलते थे यार। पहाड़ पे ले जाते थे वो। सड़कें सर मैंने सपने में नहीं देखे ऐसी सड़कें, बिल्कुल ऐसी सड़कें होती थी मुलायम, बिल्कुल सड़कें, पेड़ पौधे, पहाड़ का रास्ता, वो मुझे बहुत अच्छा होता था। तो मेरे को उन्होंने जो है, हमारे यहाँ गधेरा बोलता है, उसमें बहुत सारा पानी होता है, यहाँ नदी बोलते हैं, छोटी नदी जिसको समझ लो उसको। तो उन्होंने मुझे पार कराया। उसके बाद जब वो मेरे को ले गए तो मैंने देखा तो जैसे यहाँ पल्ले आ रखी हो, बड़े बड़े पत्थर, बहुत सारे पत्थर। तो छोटा जो बौना था वो मेरे साथ में बहुत हंसी मजाक करता था, कभी पत्थरों के पीछे छुप जाता था, कभी अंगुलियों से इशारा करता था, यूँ बुलाता था। तो कभी बड़ा बौना भी मुझे इशारा करता था, तो मैं उनके पीछे पीछे चलता। तो वो चढ़ाई पर ले गया तो मैं उनके पीछे चल रहा हूँ। अरे मैंने कहाँ चढ़ा रहे हो भाई, मैं थक गया हूँ यार। तो कह रहा चलो तुम्हें डाउन करा देता हूँ। तो वो डाउन कराने लगे और ऊपर चढ़ाने लगे। ऐसा करीबन वो चलते रहे। कह रहा चलो मैं आपको अपनी गुफा दिखाता हूँ। तो सर जैसे हम डाउन में आए, वहाँ पानी का कोई नामो निशान, बिल्कुल मुझे प्यास लगी हुई है। मैंने कहा यार कहीं पानी तो मिले। कह रहे चलो गुफा में, अपने गुफा में ले जाते हैं, वहाँ आपको पानी पिलाते हैं।
तो जैसे हम उनके गुफा में गए तो वहाँ देखा उनकी 4 कुर्सियाँ थी, करीबन नारंगी रंग की उनकी कुर्सियाँ थी और एक बड़ा सा पत्थर था। बाकी वहाँ पेड़ पौधे कुछ भी नहीं। हाँ, सिर्फ ये था कि जो गुफा थी, गुफा के ऊपर जो बड़ा पत्थर था उसमें बेलें लटकी हुई थी और छोटी छोटी घास उसमें थी और उसमें एक लड़की बैठी हुई थी बाहर में और 1-2 बच्चे और बैठे हुए थे। वो सीधा हमारे को देखते उठ के सीधा जो है पत्थरों के पीछे गए और छुप गए हो। तो मैंने कहा यार तुम छुप क्यों रहे हो, मेरे को देखे। तो मैं उनके पीछे भागा, तो मैंने गया उनके पीछे, मैंने कहा बेटा आप छुप क्यों रहे हो। कह नहीं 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 नहीं। उसके बाद वो मेरे को लेके आए यार सीधा जो है करीबन ये लगा लो काफ़ी बड़े जो गुफा थी, एक वो गुफा क्या बोलेंगे उसको, सुरंग टाइप बोल सकता मैं उसको। तो वो मुझे प्राकृतिक उसमें ले जा रहे थे, तो सीधा सुरंग में ले गए। सुरंग में देखा तो वहाँ अंधेरा अंधेरा था, काफ़ी अंधेरा था। तो करीबन ये लगा काफ़ी चलने के बाद वो मुझे हरियाली में ले आए, खेतों में ले आए। मैंने कहा ये तो धान की फसल है भाई, तुम मुझे पानी में कहाँ ले जा रहे हो। कह रहा आओ हमारे साथ में, हम आपको जो है ऐसे ही घुमाते रहेंगे। अब हम चलते रहे, आगे आगे होते रहे। फिर इस तरह से वो मुझे कभी कुछ जो कोई ख़ास चीज़ें होती तो कभी कभी वो चीज़ें भी मुझे याद नहीं थी। तो फिर अगला सेशन हुआ, फिर मेरा मुझे पहाड़ पर चढ़ा रहे हैं, चढ़ रहे हैं। कभी कह रहा है कि पेड़ पर चढ़ जाओ। अरे मैंने कहा भाई पेड़ पर कैसे चढ़ूँगा, मैं तो गिर जाऊँ। कह रहा चढ़ो तो सही। तो मैं चढ़ता हूँ, फिर मुझे इशारा करते, फिर नीचे करते, कभी कहते इधर बैठ जाओ, कभी इधर बैठ जाओ। तो मैं बैठ जाता हूँ, जैसे वो इशारा करते हैं मैं ऐसे चलता रहा। लेकिन मेरे कभी कभी ऐसा होता था कि उनसे बोलने की हिम्मत बिल्कुल भी नहीं होती थी, इतना हो जाता था कभी कि बिल्कुल। पर उनके साथ में उठना बैठना खूब चलना होता था और वो काफ़ी इन्जॉय भी करते थे मेरे साथ में। बोलते थे कि आप आओ, बहुत हैंडसम हैं और आपको देखे मुझे अच्छा भी लगता है। और इस तरह से जो है कई बार जब दीप्ति नरेला जी ध्यान उसमें बैठाते थे तो मैं कई बार देखता था कि जैसे बोलते थे कि लाइटें आती थी, तो वाकई ये सच्चाई है। तो पहले मैं बोलता था कि ये प्रीति नडेला जी क्या बोल रही है कि लाइटें आती है, फलाना आता है। मैं विश्वास ही था, मैं 2-3 दिन बोला यार ये झूठ है यार, ये क्या, ये लाइट कहाँ से आई। लेकिन ये सच्चाई मुझे तब महसूस हुई जब पूरे कमरे में पूरे उसमें जब लाइट आई, वाइट लाइट। तो मेरा जो कमरा था उसका रंग लाइट ब्लू कलर था। तो मैंने उसको देखा बिल्कुल वाइट कलर एकदम से। मैं एकदम से अचंभव हुआ, मैंने कहा यार मेरा मकान का रंग तो ऐसा है, ये वाइट कलर कैसे आया एकदम से। और उसने पूरा अपने घेरे में रखा। जब घेरे में उसने वाइट रंग में रखा, उसके बाद फिर जब ऊपर से आया तो उन्होंने जब मुझे कहा कि ऊपर से जो है गोल्डन कलर ऊपर से है, आप इसको ग्रहण करो। तो मैंने देखा गोल्डन कलर की जो तरंगें हैं वो आ रही हैं और मेरे ऊपर से चारों तरफ से उन्होंने मुझे घेरा लाइट कलर को। तो मेरे बगल में मेरी वाइफ भी थी जो ध्यान लगा रही थी। तो मैंने कहा क्यों ना मैं इस लाइट को जो है उस मेरे को ही घेरा है, तो मैं क्यों ना थोड़ा सा इसको बीबी के पास ले चलूँ इसको। तो मैंने थोड़ा थोड़ा करके उसको बोला कि आप मेरे बीबी के पास भी लाइट आ जाए। तो लाइट तो आई लेकिन उनके पैरों तक, ये आधे शरीर तक आया और उसके बाद जो है वहाँ रुक गई। फिर उसके बाद मैंने कहा मेरा बेटा पड़ा हुआ था, मैंने कहा उसको रखा था, तो मैंने कहा मेरे बेटे के पास चले जाइए, वहाँ पे आप उसको वहाँ पे लाइट करिए। तो जैसे ही वो बेटे के पास गया तो उसके पास भी गया, वो वापस आ गया। और फिर जो है लाइट हो गई। तो उसके बाद जब मैंने देखा तो मेरे सिर पे बहुत दर्द हो रहा था, मेरा पैरों में बहुत भयानक दर्द हो रहा था, तो मैं सहन कर रहा था। तो प्रीति मैडम बोलती थी कि जो भी दर्द होता है तो उसको सहन करने की कोशिश करो। तो मैं सहन कर रहा था पर इतना सहन भी नहीं हो पा रहा था। तो धीरे धीरे करके मेरे माइंड में बहुत ठंडा, बहुत फ़र्क पड़ा और मैंने बहुत सुकून महसूस किया। और उसके बाद जो मेरा हौसला बढ़ा, मैंने उससे काफ़ी इम्प्रेस हुआ। तो ये चीज़ें चल रही थी और जो बौने थे वो मेरे साथ में बराबर, जैसे मैं ध्यान में बैठा था तुरंत आ जाते थे। और मैं बोलता हूँ भाई कोई और भी तो आओ, बस वो 2 ही आते थे वो। तो करीबन मुझे 12 तारीख तक इसमें काफ़ी अच्छा अनुभव हो रहा था। और उसके बाद क्या, मैं मीट बहुत खाता था, बहुत ज़्यादा मीट खाता था मैं।
और मीट का मैं बहुत शौकीन था। करीब मैंने 1.5 महीने से मीट खाई नहीं थी और अचानक हमारे रिश्तेदार में शादी हुई तो मैंने 12 तारीख को मीट खाई और मीट खाने के बाद मुझे उसके बाद मेरा तबीयत ख़राब रहने लगी, काफ़ी परेशान हो गया। और मुझे मेरी भांजी ने बताया कि मामा आप वहाँ चलो, करताल चलो, वहाँ पे चलो। तो मैं यहाँ आया तो मैंने यहाँ पे ध्यान लगाया, ध्यान मेरा यहाँ कहीं भी नहीं लगा। मैं पिरामिड में बैठा, ध्यान नहीं लगा। तो मैं यहाँ पे पत्थर हैं, बड़ी चट्टान है, यहाँ पत्थर में वहाँ पे बैठा, वहाँ पे मेरा ध्यान खुला और इतना बढ़िया ध्यान लगा। उसके बाद तो बस मैं फिर अब सपनों में रहता हूँ। करीबन जो मैं आधा घंटा 15 मिनट ध्यान नहीं लगा पाता था, अब मैं करीबन 2.5 3 घंटे ध्यान लगाता हूँ। और मैंने प्रॉमिस करा है, मैंने प्रॉमिस भी इस बारे में करा है कि मैं कोई कभी मीट अन्य चीज़ें कभी इनका सेवन नहीं करूँगा और शाकाहार के बारे में अपना जीवन व्यतीत करूँगा और कराता रहूँगा, लोगों को भी बताता रहूँगा। और ध्यान जगत के बारे में और पिरामिड के बारे में सभी लोगों को इसके बारे में बताता हूँ। कई तो सुनते हैं, कई नहीं सुनते हैं। जो नहीं सुनते हैं उनको कोशिश करते हैं, जो सुनते हैं उनको अपने साथ में बैठाते हैं, लगाते हैं। जब कई बार क्या होता है कि हमारा ध्यान नहीं लगता था, उनका भी लगता है क्या तुम मजाक कर रहे हो। मैं कहता हूँ बैठो, कोशिश करो। जैसे हमारे पत्री सर जी कहते हैं, ब्रह्म ऋषि पत्री सर जी कहते हैं कि बैठो ध्यान करो, बैठो ध्यान करो। बस हमने भी उनके साथ में यही बोलते हैं कि बैठो ध्यान करो और करते रहो, इसी में भलाई है, हम लोगों को फ़ायदा है, बहुत सारे फ़ायदा होता है। ध्यान है क्या, इसके बारे में हम भी मैं भी पहले अचंभा था, मुझे इन चीज़ों के बारे में इतनी नॉलेज भी, ध्यान तो सुना था पर नॉलेज नहीं थी। क्या होता था जब ध्यान में बैठा तो मन बड़ा चंचल विचल करता था। ध्यान है क्या, ध्यान है विचार मुक्त आस्था, विचार मुक्त। जब विचार जब हमारे मन से विचार हट जाएंगे वही ध्यान है। माने मन और जो हमारा शरीर है, अगर ये दोनों एक हो गए तो ये ध्यान है। और ध्यान हमें ये सिखाता है कि स्वयं आप ईश्वर हो। हमारे गुरुजी बोलते हैं, हमारे पत्री सर जी बोलते हैं कि स्वयं आप भगवान हैं। मुझे ये अच्छा लगा क्योंकि मैंने कई जगह जैसे सत्संग होता था, मैं वहाँ जाता था, मेरा वहाँ मन नहीं लगता था, बैठता तो था, मन नहीं लगता था, क्योंकि वहाँ पे कई किस्म की ऐसी बातें होती थी जो वो सूट नहीं करती थी। जब मैंने यहाँ पे मेरा एक स्लोगन था, उस पे था धरती स्वर्ग, और वो आपका ऋषिकेश में हुआ था। तो मुझे वो स्लोगन बहुत अच्छा लगा। मैंने कहा मैं ज़रूर ऋषिकेश जाऊँगा। जब मैं ऋषिकेश में गया, क्योंकि मैं पहाड़ी तो था ही, मैं वहाँ गया, मैंने वहाँ पे देखा, जो वहाँ का अनुभव हुआ अद्भुत अनुभव था। विचार ने बिल्कुल एकदम से जो शब्दों में हम बयान नहीं कर सकते, इतना बढ़िया अनुभव और इतना बढ़िया लगा। तो उसके बाद जब हम यहाँ करताल में आए, मेरी भांजी ने बताया कि मामा करताल में चलना है। मैंने कहा बेटा मैं ज़रूर चलूँगा, चाहे कुछ भी हो मैं ज़रूर चलूँगा। तो यहाँ करताल में आए तो मुझे बहुत अच्छा यहाँ महसूस हो रहा है। और जो ये ध्यान करते हैं, इससे सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है, इससे जो तनाव होता है, तनाव ये ख़त्म होता है। बहुत सारी बीमारियाँ, मेरे ये चीज़ देखा उस दिन से, जिस दिन से मैं ध्यान में बैठा हूँ, मेरे शरीर के अंदर न जाने एक अलग ही से ऊर्जा महसूस होती है। तो मैं हर टाइम पे ऊर्जा ही में रहता हूँ और मैं ये महसूस करता हूँ कि मैं क्या करूँ। मैं सामाजिक कार्यकर्ता हूँ, समाज सेवा भी करता हूँ। तो मैंने कहा मैं बहुत दिनों से ये कोशिश कर रहा था कि मैं समाज सेवा करूँ, लेकिन मुझे माध्यम नहीं मिल रहा था, बिल्कुल भी माध्यम नहीं मिल रहा था। क्योंकि मैंने कभी अपने लाइफ टाइम में मैंने कूड़ा अभियान चलाया था बहुत तगड़ा। तो मैं उस हिसाब से मैं समाज सेवा करना चाह रहा था। तो मुझे ये बहुत अच्छा अवसर मिला है समाज सेवा करने के, लोगों को सिखाने के लिए कि शाकाहार रहो,
ध्यान जगत में रहो, पिरामिड ध्यान जगत में रहो, और इसका जो अनुभव है वो एकदम निराला है। कई कई बीमारियां, चिड़चिड़ापन, सब मेरा अंदर भी बहुत चिड़चिड़ापन था, बिल्कुल एकदम से शांत, चिड़चिड़ापन तो ख़त्म ही हो गया बिल्कुल एकदम से नॉर्मल, वो तो एकदम से ख़त्म हो गया चिड़चिड़ापन। क्या होता है, आध्यात्मिक स्वास्थ्य इसके अंदर मिलता है जो हमें हर चीज़ से, और हमारा जो माइंड होता है एकाग्रचित्त रहता है, इससे सुखी अनुभूति होती है, बीमारियां नज़दीक नहीं आती हैं। और जब आदमी ध्यान पे बैठता है तो नए सपने दिखाई देते हैं और स्वयं हम आत्मा से मिलते हैं। आत्मा क्या है? लोगों ने इसके अंदर बहुत सारे विचार करे हैं। आत्मा, जिसको हमारे गुरुजी कहते हैं, यही आत्मा हमारा ईश्वर है। हम ईश्वर के ढूंढ में जा रहे हैं। जो ईश्वर है वो हमारे अंदर ही है, हमारी आत्मा के अंदर ही है। और सच्चाई में जो महसूस किया हमने, वो हमारे शरीर के अंदर ही है। बड़ा अनुभव होता है उसे। और जब महसूस होता है कि हम कहाँ हैं, हम क्या कर रहे हैं, तो उस टाइम पे जो आत्मा है, जब वहाँ से शीतल तब पूरे शरीर में आती है, तब महसूस होता है। तब ये नहीं दिखाई देता है कि बेटे कहाँ हैं, माँ क्या हैं। ध्यान में बिल्कुल मस्त होकर ध्यान में बैठे रहते हैं। कभी कभी 3 घंटे ऐसे लगते हैं कि हम मुश्किल से, बेमुश्किल से हम आधा घंटा हुआ होगा शायद, लेकिन अनुभव, इतना प्यारे प्यारे अनुभव आते हैं। तो हमें ध्यान, हर माँ बाप को अपने बच्चों को ध्यान सिखाना चाहिए। कम से कम 4-5 साल का अगर बच्चा है, उसको भी ध्यान सिखाना चाहिए। हर माता को, हर पिता को, हर भाई को, हर बहन को, हर एक को, जो भी हो सकता है, सबको ध्यान सिखाइए, क्योंकि इसके बहुत बड़े रिजल्ट हैं, बहुत बड़े फ़ायदे हैं। मैंने उस चीज़ को महसूस किया है, महसूस होता है। मेरे बॉडी में बहुत सारे फ़र्क पड़े हैं जो मैं बयान नहीं कर सकता। अनुभव बहुत तगड़े होते हैं। पिरामिड ध्यान जगत में आइए, ध्यान लगाइए और अपने सपनों को साकार करिए। जय भारत।